दोस्तों, जैसे ही ठंड का मौसम आता है वैसे ही हम में से अधिकतर लोगों को सर्दी जुकाम, गले में खरांश, खांसी जैसी समस्याएं हो जाती है। ऐसे में कई बार हम इन समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए टैबलेट, कफ सिरप इत्यादि में काफ़ी पैसे खर्च कर देते हैं, जबकि इन समस्याओं को हम आसानी से अपने घर के किचन या रसोई घर में मिलने वाली चीज़ों से पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं, वो भी बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के। आखिर क्या है ये चीज़ें और इसका सेवन कैसे करना है, सब कुछ बताया गया है इस वीडियो में। चैनल में आप चेकआउट कर सकते हैं।